वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों काफ़ी दिन से एक कमेंट आ रहा था कि भाई मेरी बाइक चौथे गियर में लोड नहीं उठा रही। तो उसमें दोस्तों ख़राब क्या हो जाता है कि चौथे गियर में बाइक लोड नहीं उठाती, धीमे धीमे स्पीड पकड़ती है। दोस्तों पहले तो मैं चाहूँगा आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें अगर आप नए हो, वीडियो को एंड तक देखते रहना दोस्तों, क्योंकि मैं ऐसी नॉलेज आपको बताता रहता हूँ हर बार। तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या चीज़ ख़राब हो जाती है जब भी हमारी गाड़ी लोड नहीं लेती या पिकअप नहीं बना रही होती है या कुछ भी आपको ऐसा लगे, तो मैं दिखाता हूँ आपको क्या कमी आ जाती है। तो दोस्तों सबसे बड़ी कमी होती है हमारी पिस्टन। अभी आप ये देख रहे हैं पिस्टन में सबसे बड़ी कमी है दोस्तों सीधी होती है। आप जैसे मैं पास आपको दिखाऊँ उसमें स्क्रैच आ गए मुझे, अगर आपको दिखाई दे रहा हो वीडियो में। तो दोस्तों जो लोग मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहें वो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों आपको थोड़ा पास से दिखाता हूँ कि इसमें स्क्रैच कितने आ गए हैं। ये पिस्टन मैंने निकाली थी, मेरे पास एक यामा खड़ी हुई है, उस यामा से मैंने पिस्टन निकाली थी। ये ख़राब तो हो ही गई है ये पिस्टन, पर इसमें कमी क्या आ जाती है मैं दोस्तों दिखाता हूँ। और आपकी गाड़ी चौथे गियर में लोड नहीं उठा रही या पिकअप नहीं पकड़ रही, इसमें क्या कमी होती है मैं कमी दिखाता हूँ। इसमें डाल के दिखाता हूँ। ये ब्लॉक कट रखा हुआ है मेरे पास यामा का, R100 का ये ब्लॉक कट है पूरा कंप्लीट। अब मैं इसे डाल के दिखाता हूँ। ये पिस्टन कभी ऐसे नहीं डालनी चाहिए, साइलेंसर की साइड ये हिस्सा नहीं रखना चाहिए। ये हिस्सा मेरा पेट्रोल साइड रहता है, रेड वाला साइड, इसको मैं ऐसे डाल दूँगा और इस पर आपको दिखाता हूँ कितनी आराम से जा रही है ये, बिल्कुल आराम से। और फिर आगे से दिखाता हूँ आपको। पिस्टन जो है कुछ ऐसे ऊपर नीचे आती है। मैं आपको दिखाता हूँ ये कितनी ढीली हुई है। ये देखो, शायद वीडियो में आपको दिखाई नहीं दे रहा हो, ये हिल रही है इधर उधर। देखो ये देखो, ये देखो, ये देखो कितनी हिल रही है ये। अब इसमें हुआ क्या मैं दोस्तों दिखाता हूँ आपको। ये जो पिस्टन है ये हो चुकी है इसमें ढीली। ढीली का मतलब ये है इसमें कंप्रेसर बिल्कुल नहीं है। तो जब भी आपके RX में कंप्रेसर नहीं होगा तो आपकी बाइक लोड नहीं उठाएगी। मैं आपको फ्रंट में लेता हूँ अपना कैमरा, तब मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों अब बात करते हैं कंप्रेसर की। तो इसमें जब भी आपकी पिस्टन अगर ढीली होगी तो आपकी बाइक की RX100 या RXZ या कोई सी भी हुई मॉडल यामा में किक हल्की टाइट लगनी चाहिए। किक ढीली नहीं होनी चाहिए, किक टाइट लगनी चाहिए, जिससे कंप्रेसर पूरा रहे हमारी बाइक में। तो जब भी आप बोर करवाएँ तो बोर जो खरादिया होता है उससे कह के कि इसका बोर टाइट से टाइट रखें, और इसे पिस्टन को हमेशा पानी में दोस्तों उबाल लें, जिससे आपकी लाइफ जो है लाइफ भी अच्छी रहे और कंप्रेसर भी पूरा रहे, इससे पिकअप भी बढ़िया रहेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो सिर्फ यहीं तक थी। मैं चाहूँगा आप मेरे चैनल सब्सक्राइब करें, और वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों लाइक भी करना और कमेंट तो करते रहना। कमेंट के हिसाब से मैं आपको वीडियो बनाता हूँ। फिर दोस्तों चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में।